सो है गाइस, मैं इस वीडियो में 10 प्लस साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जो कि पूरे YouTube पर आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि ये साउंड इफेक्ट बड़े बड़े क्रिएटर यानी कि डिकोडिंग वाईटी और ट्यूब सेंसी यूज़ करते हैं, जो कि अपने YouTube पर डालकर वीडियो को और भी इंटरेस्टिंग बनाते हैं। इसलिए मैं आपको ये साउंड इफेक्ट देने वाला हूं ताकि आप भी अपनी वीडियो को और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हो। गाइस, सबसे पहले साउंड इफेक्ट आप लोग को सुनाता हूं, उसके बाद बताऊंगा इसे आप लोग डाउनलोड कहां से करोगे। गाइस, सबसे पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट सुनो। गाइस, ये साउंड इफेक्ट डिकोडिंग वाईटी और ट्यूब सेंसी यूज़ करते हैं। गाइस, ये साउंड इफेक्ट खोजने में काफ़ी मेहनत लगा है। ऐसे में आप लोग को अगर ये साउंड इफेक्ट चाहिए तो सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में लिखो यस मुझे चाहिए, मैं उसे पर्सनल भेज दूंगा। और नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आप लोग ये साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड कर पाओगे, पूरी जानकारी बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो।